तो फ्रेंड आज ये फॉर्म प्लेन है, इसको फ्लाइंग करेंगे। ठीक है यार, तो चलिए यार स्टार्ट करके देखते हैं इसमें कितना दाम है। ठीक है फ्रेंड, इसको पहले निकाल देते हैं। ये विंग्स ये 3 पार्ट दिया हुआ है। वन पोर्शन और इसमें 2 ठो फ्लाइंग मोड दिया हुआ है। ठीक है, तो पहले इसको हम सीधा लगाते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। तो यार ये जो प्लेन है ये रेडी हो गया फ्लाइंग करने के लिए। ठीक है यार, चलो इसको फ्लाइंग करके देखते हैं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को प्रेस कर देना। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद।